ये हूँ ये डैम रो कंप्लीट व्यू जोटा कि आपण मानु बर्तमान देखा जाउची अब जनरली एटा कैन यू इमेजिन 768 crore हाँ आज आम जाऊँ कलाहांडी गोटे बेस्ट डैम जोटा कि रेत डैम नाम परिचित ताको बनवाई 768 crore ओडिशा गवर्नमेंट खर्च करथिला। हे गाइस वेलकम बैक टू माय चैनल एंड यू वाचिंग आई टूरिस्ट। सो आज गोटे बढ़िया स्पेशल जगह आम जाऊँ जदि आपण विंटर रे कौन जगह पिकनिक करने चाहते कलाहांडी रे तो ये गोटे बेस्ट प्लेस भितर गोटे। तो बर्तमान जाऊँ रेत डैम जोटा कि भवानीपाटना टू 22 टू 23 किलोमीटर दूर में अच्छी। सो भवानीपाटना छत्तीगढ़ आसला आप गोटे गाँव देखिए आसा पड़े जार ना बड़ चेचिंग से पूरा 5 ରୁ 6 किलोमीटर आसला आपको सुंदर डैम टे मिल जाव डेस्टिनेशन आपण को पिकनिक करने लगी। यहाँ रेकमेंडेशन अच्छी फैमिली फ्रेंड समस्त साथ आसपारे। पूरा वीडियो देखिए डिस्क्रिप्शन चेक करूँ और जब वीडियो भल लगे लाइक करूँ कमेंट करूँ शेयर करूँ और सब्सक्राइब कर दिखाँ चैनल को एमती कंटेंट आप सब देखिए। टिल देन टेक केयर बाय बाय जय जगन्नाथ।